Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to online classes of Iqra Huffaz Boys Secondary School, a project of Iqra Education System. This is the video session of Iqra Joint Handwriting Series Book 1. In last video, we learned about sounds and writing of U, V and W. Today, we will learn about sounds and writing of X, Y and Z. Dear students, इकरा जॉइंट हैंड राइटिंग सीरीज बुक 1 की एक और वीडियो में हम मिल रहे हैं। इससे पिछली वीडियो में हमने U, V और W के साउंड सीखे थे और उनकी राइटिंग प्रैक्टिस की थी। आज की वीडियो में हम X, Y एंड Z के राइटिंग प्रैक्टिस भी करेंगे और उसके साउंड्स भी सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम इनकी राइटिंग प्रैक्टिस करते हैं। डियर स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं आज का फर्स्ट फोनोग्राम X और इसको ड्रॉ करने का बहुत ही आसान तरीका है। चलें इसको स्टार्ट करते हैं। लेफ्ट सेमी सर्कल, राइट सेमी सर्कल। दोबारा से बनाते हैं। लेफ्ट सेमी सर्कल, राइट सेमी सर्कल। लास्ट टाइम प्रैक्टिस करते हैं। लेफ्ट सेमी सर्कल, राइट सेमी सर्कल। ठीक है स्टूडेंट्स, ये हमने X ड्रॉ कर लिया। अब इसके बाद हम Y की प्रैक्टिस करते हैं। जी स्टूडेंट्स, हम प्रैक्टिस कर रहे हैं अब Y की। चलिए स्टार्ट करते हैं। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, कर्व अप, slant down to bottom line, narrow loop। रिपीट करते हैं। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, कर्व अप, slant down to bottom line, narrow loop। लास्ट टाइम इसकी प्रैक्टिस करते हैं। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, curve up, slant down to bottom line, narrow loop। इसके बाद लास्ट में हम Z की राइटिंग प्रैक्टिस करेंगे। जी स्टूडेंट्स, ये थोड़ा सा टिपिकल है लेकिन इंशाल्लाह आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएगा। स्टार्ट कर रहा हूँ। स्टार्ट फ्रॉम 10, curve to 2, continue to 6, curve back sharply, round, narrow loop and dip। रिपीट करते हैं। Start from 10, curve to 2, continue to 6, curve back sharply, round, narrow loop and dip। लास्ट टाइम इसको रिपीट करते हैं। स्टार्ट फ्रॉम 10, कर्व टू 2, कंटिन्यू टू 6, कर्व बैक शार्पली, राउंड, नैरो लूप एंड डिप। डियर स्टूडेंट्स, अब हम ज़रा इसकी प्रैक्टिस करते हैं अपनी हैंडराइटिंग बुक में। जी स्टूडेंट्स, अब हमारे सामने बुक का पेज नंबर 22 है और यही हमारा इस वीडियो के बाद होमवर्क होगा कि पेज नंबर 22 को कंप्लीट करना है। तो चलिए मैं आपको प्रैक्टिस कराता हूँ X की बुक के अंदर। लेफ्ट सेमी सर्कल, राइट सेमी सर्कल। फिर रिपीट करता हूँ। लेफ्ट सेमी सर्कल, राइट सेमी सर्कल। लास्ट टाइम रिपीट करता हूँ। लेफ्ट सेमी सर्कल, राइट सेमी सर्कल। इसके बाद हम प्रैक्टिस करते हैं Y को ड्रॉ करने की। इनिशियल अपस्विंग, कर्व डाउन, पुल अप, स्लैंट डाउन टू बॉटम लाइन, नैरो लूप। रिपीट करते हैं फिर से। इनिशियल अपस्विंग, पुल डाउन, कर्व अप, स्लैंट डाउन टू बॉटम लाइन, नैरो लूप। लास्ट टाइम रिपीट करते हैं। इनिशियल अपस्विंग,
curve pull down, curve up, slant down to bottom line, narrow loop. इसके बाद अब हम प्रैक्टिस करेंगे Z की. Start from 10, curve to 2, continue to 6, curve back sharply, round, narrow loop and dip. रिपीट करता हूँ मैं इसको, आप भी देखिए. Start from 10, curve to 2, continue to 6, curve back sharply, round, narrow loop and dip. Last time. Start from 10, curve to 2, continue to 6, curve back sharply, round, narrow loop and dip. Dear students, एक बार फिर मैं रिमाइंड कर दूं कि ये जितने भी राइटिंग राइम्स यानी लिखते वक्त मैं जो भी बोलता हूँ वो हमारी बुक में पेज नंबर 6 और पेज नंबर 7 पर मौजूद है. जो बच्चों को समझ में ना आ रहा हो तो वो इन लेटर्स की राइटिंग को देखते वक्त, सुनते वक्त ये वर्ड्स, ये लाइंस को देख लें तो उनको बहुत आसानी से समझ में आ जाएगा कि आपके सर क्या बोल रहे हैं, जो आपको सुनकर उन्हीं इंस्ट्रक्शंस को बोलते हुए आपको लिखना है. ठीक है स्टूडेंट्स. अब हम इन तीनों लेटर्स के साउंड्स की प्रैक्टिस करते हैं. डियर स्टूडेंट्स, इंग्लिश अल्फ़ाबेट के लेटर्स में से लास्ट 3 लेटर्स X, Y एंड Z, इनके साउंड्स की अब प्रैक्टिस करते हैं. जी स्टूडेंट्स, आज का फर्स्ट फोनोग्राम है X और X के 3 साउंड्स हैं. हमें उनके वर्ड्स भी लिखे हुए नज़र आ रहे हैं और उनकी पिक्चर्स भी हमें स्क्रीन पर नज़र आ रही हैं. फर्स्ट साउंड है S का खस. मैं रिपीट करता हूँ. फर्स्ट साउंड इज खस. सेकंड साउंड इज गज एंड थर्ड साउंड इज ज़. फर्स्ट साउंड मैंने क्या बताया था? खस. इसकी एग्जाम्पल है मिक्स. खस एज इन मिक्स. सेकंड साउंड है गज. इसकी एग्जाम्पल है गिज एज इन एग्जाम. थर्ड साउंड है ज़ एज इन ज़ाइलोफोन. ज़ाइलोफोन एक म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट है, इसको ज़ाइलोफोन कहते हैं. इसकी पिक्चर भी आप यहाँ अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं. इसके बाद चलते हैं Y के साउंड्स पढ़ते हैं. सेकंड फोनोग्राम आज का हमारा है Y. इसके 3 साउंड्स हैं. फर्स्ट साउंड इज य. सेकंड साउंड इज I and third sound is I. Ya, first sound. इसकी example ya as in yak. Second sound I. इसकी example I as in happy. Third sound is I और इसकी example I as in my. डियर स्टूडेंट्स, इंग्लिश अल्फ़ाबेट के लेटर्स में से हमारा लास्ट लेटर है Z और इसका एक ही साउंड आपको यहाँ पर नज़र आ रहा है एंड द साउंड इज ज़ और उसकी एग्जाम्पल है ज़ एज इन जिप. ठीक है स्टूडेंट्स. This is the end of today's video session and I hope you have clearly understood about sounds of X, Y and Z and their writing. Dear students, आज की वीडियो अपने अख्ताम को पहुंची और मुझे उम्मीद है कि आप
एक्स, वाई एंड जेड की राइटिंग प्रैक्टिस भी सीख चुके होंगे और उसके साथ साथ उनके साउंड्स को भी अच्छी तरह समझ चुके होंगे. I strongly advise you to do a lot of practice. In case of any problem, you may leave us a message. Inshallah, we will give you immediate feedback. Dear students, मैं आपको वीडियो में बता ही चुका हूँ और मैं आपको फिर बता रहा हूँ कि हमारी हैंड राइटिंग सीरीज़ बुक 1 में जो पेज 22 पर हमने प्रैक्टिस की है, जिसमें एक्स, वाई और जेड की हमने राइटिंग प्रैक्टिस की, थोड़ी सी हमने प्रैक्टिस की है राइटिंग की, तो उस पेज को आपने कंप्लीट करना है. यही इस वीडियो का होमवर्क है और आपने एक्स, वाई, जेड के साउंड्स को अगेन एंड अगेन रिपीट करना है. अगर आपको साउंड्स में या राइटिंग में कोई भी इशू हो तो आप एक मैसेज के थ्रू हमें इन्फॉर्म कर सकते हैं. इंशाल्लाह बहुत जल्द आपको उसका फ़ीडबैक मिल जाएगा. अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू.